उम्मीद करता हूँ आप लोग खैर खैरियत से मज़े में होंगे। आज का जो टॉपिक है वो हमारा ये है कि हाउ टू चेंज योर टायर। मिसाल के तौर पे आप लोग जाते हैं, आप लोगों को अक्सर टायर पंचर भी हुआ होगा, टायर फटा भी हुआ होगा मोटरवे वगैरह पे। तो अक्सर लोगों को तो पता ही नहीं होता कि टायर किस तरह चेंज करते, बिल्कुल भी उनको मतलब इल्म नहीं होता कि टायर किस तरह चेंज करते, जैक किस तरह लगता है, टायर विलपाना किस तरह खुलता है। तो वो मैं आज इंशाल्लाह आप लोग को बताऊंगा। और आइए। सबसे पहले हम इसकी हैंड ब्रेक खींचेंगे और गियर में डालेंगे गाड़ी, क्योंकि गाड़ी हमारी आगे ना हो। ज़रूरत पड़े तो हम इस गाड़ी के टायरों के आगे भी ईंटें भी रख सकते हैं, क्योंकि गाड़ी हमारे आगे नहीं हो। इसके लिए हमें चाहिए फर्स्ट ऑफ ऑल पाना। उसके बाद हमें चाहिए जैक। हमारे पास हाइड्रोलिक जैक है, ये आप लोगों ने कभी यूज़ नहीं किया होगा। ये हाइड्रोलिक है। पहले स्टेपनी निकालते हैं। इसके बाद हम इसको एंटी क्लॉकवाइज खोलेंगे। एंटी क्लॉकवाइज होता है कि जिस तरह घड़ी से उल्टा होता है वो खोलेंगे, और टाइट करें जो हम क्लॉकवाइज करेंगे। इसके नीचे जो है विटी है, विटी के जो जैक है इसके नीचे मतलब फंस जाएगा। इसको हम ऐसी जगह पर फंसाएंगे कि बिल्कुल इसको पकड़ ले फिर इसको। ये हाइड्रोलिक, इसका भी मैं आज आपको तरीका बताऊंगा। इसको देखिए इस तरह से टायर खोल के अब इसको हम स्टपनी लगा के बंद कर। हम इसकी स्टपनी लगाने लगे, इसकी स्टपनी है। सब लोगों को जो है गाड़ी चलाने आती है, बस आते हैं स्टार्ट करते हैं और बस चले जाते हैं। ना उसका पानी का रेडिएटर चेक करते हैं, ना पानी, ना कुछ, ना मोबाइल, मतलब ना इंजन ऑयल, कुछ भी नहीं चेक करते। यहाँ तक कि टायर की हवा भी नहीं चेक करते। तो उनको ये मेरा मैसेज था कि ये ज़रूर चेक करें, क्योंकि ये मशीनरी कहीं भी ख़राब हो सकती है। तो ये था मेरा टॉपिक। उम्मीद करता हूँ आप लोग को पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सपोर्ट करें, ताकि मैं आपके लिए इस तरह की इंफॉर्मेटिव कंटेंट लाता रहूँ। अपना ख्याल रखिए, दुआ में याद रखिए।